दोस्तों, कहानी का शीर्षक है महाराज की खांसी। दोस्तों, महाराज कृष्णदेव राय को खांसी हो जाती है, लेकिन वे सबके मना करने के बाद भी खट्टा खाना नहीं छोड़ते। तेनालीराम कैसे मज़ेदार तरीके से उनका खट्टा खाना छुड़वाता है, यही इस कहानी में बताया गया है। सर्दियों का मौसम था। मौसम की मार विजयनगर की प्रजा जुकाम के रूप में झेल रही थी। राजा कृष्णदेव राय भी इससे बच न सके और उन्हें भी जुकाम हो गया। नाक बहने के साथ साथ खांसी से भी उनका बुरा हाल था। राजवैद्य बुलाए गए। राजवैद्य ने महाराज को औषधि दी और परहेज करने का परामर्श दिया। अचार, दही और खट्टे खाद्य पदार्थ खाने का महाराज को मनाही था, किंतु महाराज कहाँ मानने वाले थे। उन्होंने सारी चीज़ें खाना जारी रखा। अब महाराज को कौन समझाता। सब निवेदन कर कर हार गए थे, किंतु राजा ने किसी की न सुनी। इस कारण उनकी तबीयत बिगड़ती रही। हार कर राजवैद्य और दरबार के मंत्री तेनालीराम के पास गए और उन्हें समस्या बताते हुए महाराज को किसी तरह समझाने का निवेदन किया। तेनालीराम शाम को महाराज के पास पहुँचे और उन्हें एक औषधि देते हुए बोले, महाराज, आपकी जुकाम और खांसी ठीक करने के लिए मैं एक औषधि ले आया हूँ। इस औषधि के साथ आपको परहेज करने की कोई आवश्यकता नहीं है। आप चाहे जो खा सकते हैं। अरे वाह! क्या इसके साथ मैं अचार, दही और खट्टी चीज़ें भी खा सकता हूँ? महाराज ने पूछा। जी महाराज, तेनालीराम बोला। महाराज बहुत प्रसन्न हुए और उस दिन के बाद से और ज़्यादा अचार, दही और खट्टी चीज़ें खाने लगे। फलस्वरूप उनका स्वास्थ्य और खराब होने लगा। एक सप्ताह बाद जब तेनालीराम ने उनके पास पहुँचे और उनका हालचाल पूछा, तो वे बोले, तेनालीराम, हमारा स्वास्थ्य तो अब पहले से भी अधिक खराब हो गया है। जुकाम ज्यों का त्यों है, खांसी भी बनी हुई है। कोई बात नहीं महाराज, आप वह औषधि खाते रहिए, इससे आपको 3 लाभ होंगे। तेनालीराम बोला। कौन से? महाराज ने चौंकते हुए पूछा। पहला ये कि राजमहल में कभी चोरी नहीं होगी। दूसरा ये कि कभी कोई कुत्ता आपको तंग नहीं करेगा। और तीसरा ये कि आपको बूढ़ा होने का कोई भय नहीं रहेगा। तेनालीराम ने उत्तर दिया, एक क्या बात हुई? हमारे जुकाम और खांसी से चोर, कुत्ते और बुढ़ापे का क्या संबंध है? महाराज, यदि आप यूं ही खट्टी चीज़ें खाते रहेंगे तो रात दिन खांसते रहेंगे। आपकी खांसी की आवाज़ सुनकर चोर सोचेंगे कि आप जाग रहे हैं और कभी चोरी के उद्देश्य से राजमहल में घुसने का प्रयास नहीं करेंगे। तेनालीराम मुस्कुराते हुए बोला। और कुत्ते हमें क्यों तंग नहीं करेंगे? महाराज ने पूछा। जुकाम खांसी से आपका स्वास्थ्य लगातार गिरता चला जाएगा। तब आप इतने कमज़ोर हो जाएंगे कि बिना लाठी चल नहीं पाएंगे। जब कुत्ता आपको लाठी के साथ देखेगा तो डर के मारे कभी आपके पास नहीं भटकेगा। और बूढ़े होने के भय के बारे में तुम्हारा क्या कहना है? महाराज, आप हमेशा बीमार रहेंगे तो कभी बूढ़े नहीं होंगे, क्योंकि आप युवा अवस्था में ही मर जाएंगे। इसीलिए कभी आपको बूढ़ा होने का भय नहीं रहेगा। टेढ़े तरीके से महाराज को वास्तविकता का दर्पण दिखाने के बाद तेनालीराम बोला, इसीलिए महाराज, मेरा कहना मानिए, कुछ दिनों तक अचार, दही और खट्टी चीज़ों से किनारा कर लीजिए। स्वस्थ होने के बाद फिर जो मन करे खाइए। राजा कृष्णदेव राय तेनालीराम की बात समझ गए। उन्होंने खट्टे खाद्य पदार्थ से परहेज कर लिया और कुछ ही दिनों में वे पूरी तरह स्वस्थ हो गए। तो दोस्तों, बताइए यह कहानी आप लोगों को कैसी लगी?
अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर करें और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।